ये देखें जी हमारा वादी सून सकेसर, ये हमारी अहमदाबाद की मस्जिद है। ये आपको मस्जिद तो नहीं नज़र आ रही होगी, सिर्फ मीनार ही मस्जिद का नज़र आ रहा है। तो बाकी इंशाल्लाह बाद में आपको हम अपनी वीडियो का आगाज़ जो करेंगे पहले मस्जिद से ही करेंगे। मस्जिद आपको हम अपनी दिखाएंगे, उसके बाद इंशाल्लाह फिर अपनी वीडियो अपलोड करेंगे, व्लॉग बनाएंगे दोस्तों के साथ मिलके। हमारा